या देवी सर्वभूतेषु सर्वरूपीण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। श्री दुर्गा स्तुति पाठ प्रारंभ। पहला अध्याय। वंदो गौरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाओ, शारदा माता की कृपा लेखनी का वर पाओ। नमो नारायण दास जी विप्रंग कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। वंदु संत समाज को वंदु भक्तन भेग, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीश निभाऊं, सप्तशती के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करे विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक पद्मिनी नादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अग्न में निस दिन जरही, प्रभु का सिमरन कबहू न करही। यह स्तुति लिखी तिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मार्कंडे ऋषि करे बखाना, संत सुनई लावे निज ध्याना। सवा रोचिप नामक मनवंतर में, सूरत नामी राजा जगभर में। राजा करत जब बड़ी पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचिवन बाटियों सभी खजाना, राजा मर्म यह बन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाट से हुआ निराशा। भटकत आयो इकबन माही, मेधा सुनी के आश्रम जाही। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सूरत वहाँ बन संतन दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकल पहुंचा वन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नैन से नीर बहाए। पूरम ममता अति दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर्मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विधना मोहे भयो विपरीता, निशी दिन रहु विपन भयभीता। देव करोगे कभू सहाई, काटो मोरी विपता सी राई। सोचत सोचत रह्यो भुआला, आयो वेश्य एक ते ही काला। तीन राजा को कीन प्रणाम, वेश्य समाधि कहियो निज नाम। राजा कहे समाधि से कारण तो बतलाइए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आह भरी उस वेश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जल नैन। वेश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत्ति ने घेरी। घर से धक्के खा वन आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी स्वजन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभोगे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममता वश हरदम कल्पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना न आए मुझको आराम। सूरत ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर निभा कर वचन ये सुनाए। ऋषिराज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धर और सर्वस्व है जो, किया खाने तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हें के लिए क्यों यह घबराता है। हमारा यह मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों लगा लीजिएगा। विनती उनकी मानकर मेघा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहे यह आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वश पावे दुख सर्वा। गृह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर न छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ी चोक चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोम ये राजा रानी। ममता ने जग को बोराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपत्ता भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, माता पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निंद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति यह,
भक्तों की खातिर भक्ति यह महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। यह शक्ति मन भरमाती है, यह ममता में फंसाती है। यह जिस पर कृपा करती है उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान है उसका करती कल्याण है। ये ही विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यही दुर्गा माँ काली है। संपूर्ण जप की मालिक है, यह कुल सृष्टि की पालक है। ऋषि से पूछा राजा ने, कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुग्नि मेधा बोले, सुनो ध्यान से, मग्न निंद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष शैया पे वो, असुर मधु कैटभ वहाँ प्रगटे दो। श्रवण मेल से प्रभु की लेकर जन्म, लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लखी निंद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मग्न मन ब्रह्मा स्तुति करी कि इस योग निंद्रा को त्यागो हरि। कहाँ शक्ति निंद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति, तू सावित्री संध्या विश्व आधार तू, हे उत्पत्ति पालन व संहार तू। तेरी रचना से ही यह संसार है, किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊ, तुमरी कृपा अभय पद पाऊ। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर का कराए। तुमरी स्तुति की न जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधु कैटभ मोहे मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन स्तुति प्रगति महामाया, प्रभु आंखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। योग निंद्रा के हटते ही प्रभु उघाड़े नैन, मधु कैटभ को देखकर बोले क्रोधित बेन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके न कोई, मुझसे बल अजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे करने दैत्य संहार, पराक्रमी योद्धा लड़े वर्ष वो 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे, सुन विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु थे कोतर कर रहे बोले, इतना हो, मेरे हाथों से मरो वचन मुझे यह दो। वचनबद्ध वह राक्षस जल को देख अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उच्चार। जल ही जल चहूँ और हे ब्रह्मा कमल विराज, मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध कीजो उस जगह पे जल न जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देखते प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगति महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला यह अध्याय, पद्मिनी पाठ करन लिखा सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नवनिधि दे करी दाती कल्याण। दुर्गा स्तुति दूसरा अध्याय शुरू। दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करो अध्याय, जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले तभी, सुन राजन धर ध्यान, भगवती देवी की कथा करे सबका कल्याण। देव असुर भयो युद्ध अपारा, महिषासुर दैतन सरदारा। योद्धा बलि इंद्र से भिड़ियो, लड़ियो वर्ष शरण ते न फिरियो। देव सेना तब भागी आई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्मा सब करे पुकारा, असुर राज लियो छीन हमारा। ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कहीं कथा भर नैनन निरा, प्रभु देत असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवे तनि मन क्रोध चढ़ाए। नैन भये त्रिदेव के लाला, मुख से निकलो तेज विशाला। तब त्रिदेव के अंगों से निकला तेज अपार, जिनकी ज्वाला से हुआ उज्जवल सब संसार। सभी तेज इकजा मिल जाई, अतुल तेज बल परियो लखाई। साही तेज सो प्रकट नारी, देख देव सब भयो सुखारी। शिव के तेज ने मुख उपजायो, धर्म तेज ने केश बनायो। विष्णु तेज से बनी भुजाए, कुछ में चंदा तेज समाए।
नासिका तेज कुबेर बनाई, अग्नि तेज त्रिनेत्र समाई, ब्रह्म तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए, तेज प्रजापति दांत उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए, सब देवन जब तेज मिलाया, शिवा ने दुर्गा नाम धराया, अट्टहास कर गर्जी जब दुर्गा, आद भवानी, सब देवन ने शक्ति यह माता करके मानी। शंभु ने त्रिशूल चक्र विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वर्ण से लीना, धनुष बाण तरकश वायु ने भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया, सूर्य ने सब रोम किए रोशन माता के, वज्र दिया इंद्र ने हाथ में जगदाता के, ऐरावत ने गले की घंटी ही दे डारी, सिंह हिमालय ने दीना करने को सवारी, काल ने अपना खड़ग दिया फिर शीश निवाई, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाई, विश्वकर्मा ने अद्भुत एक फरसा दे दीना, शेष नाग ने छत्र माता की भेंटा कीना, वस्त्र आभूषण नाना भांति देवन पहनाए, रत्न जड़ित मैया के सिर पर मुकुट सुहाए, आदि भवानी ने सुनी देवन विनय पुकार, असुरों के सहार को हुई सिंह सवार, रणचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल तभी कीनी जय जयकार, चली सिंह चढ़ दुर्गा भवानी, देव सेना को साथ लिए, सब हथियार सजाए रण के अति भयानक रूप किए, महिषासुर राक्षस ने जब यह समाचार उनका पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रणभूमि में आया, दोनों दल जब हुए सामने रणभूमि में लड़ने लगे, क्रोधित हो रणचंडी चली लाशों पर लाशें पड़ने लगे, भगवती का यह रूप देख असुरों के दिल में कांप रहे, लड़ने से घबराते थे, कुछ भाग गए कुछ हाफ रहे, असुर के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए, देख के दल महिषासुर का व्याकुल हो देवता घबराए, रणचंडी ने दशों दिशाओं में ओह हाथ फैलाए थे, युद्धभूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए थे, देवी सेना भाग उठी रह गई अकेली दुर्गा ही, महिषासुर सेना के सहित ललकारता आगे बढ़ा तभी, उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रणभूमि में लंबे सांस लिए, श्वास श्वास में अम्बा जी ने लाखों ही गण प्रकट किए, बलशाली गण बढ़े वो आगे सजे सभी हथियारों से, गूंज उठा आकाश तभी माता के जय जयकारों से, पृथ्वी पर असुरों के लहू की लाल नदी वह बहती थी, बच नहीं सकता दैत्य कोई ललकार के देवी कहती थी, लकड़ी के ढेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती है, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य मिटाती जाती है, सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों को संहार किया, पुष्पदेवों ने बरसाए माता का जय जयकार किया, पद्मिनी जो श्रद्धा प्रेम से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वह रहेगा बसता मन वंचित फल पाएगा। हुआ समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। पद्मिनी भवानी की दया सुख संपत्ति घर आए। दुर्गा स्तुति तीसरा अध्याय शुरू। चक्षु ने नीच सेना का सुना जबी संहार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की अब कथा। महायोद्धा चक्षुर था अभिमान में, गरजता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी, कई तीर देवी चलाए तभी। जब भी तीर तीरों से टकराते थे तो दिल शूरवीरों के घबराते थे। तभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बल माँ का घबरा गया, खड़ग हाथ ले लड़ने को आ गया। किया वार गर्दन पे जब शेर की, बड़े वेग से खड़ग मारी तभी। भुजा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े गई लाख हो। असुर ने चलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को वह फूल सी। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जब भी लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर,
बड़ी भद्रकाली तभी क्रोध कर, असुर दल का सेनापति मार कर, चली काली के रूप को धार कर। गरजती खड़ग को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई। पवन रूप हलचल मचाती हुई, असुर दल जर्मी पर सुलाती हुई। लहू की वह नदियाँ बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया वहाँ रूप भैंसे का धार। गर्ज उसकी सुनकर लगे भागने गन, कई भक्तों को असुर ने सहार। खुरों से दबाकर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा। जमी आसमां को गर्ज से हिलाया, पहाड़ों को सींगों से उसने उखाड़ा। श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गण हाहाकारा। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मार किलकार आई। लिए शंख चक्र गदा पद्म हाथों, वह त्रिशूल परसा ले तलवार आई। किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण, वह दैत्यों को करनी थी सहार आई। लिया बांध भैंसे को नीच पाश में झट, असुर ने वो भैंसे की देह पलटाई। बना शेर सन्मुख लगा गरजने वो, तो चंडी ने हाथों में परसा उठाया। लगी काटने दैत्य के सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप नर बन के आया। तो नर रूप की माँ ने गर्दन उड़ाई, जो गज रूप धारण किया बिल बिलाया। लगा खींचने शेर को सूंड से जब, तो दुर्गा ने सूंड को काट गिराया। कपट माया कर दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बन के उपद्रव मचाने। तभी क्रोधित होकर जगत मात चंडी, लगी नेत्रों से अग्नि बरसाने। धमकते हुए मुख से प्रकटी ज्वाला, लगी अब असुर को ठिकाने लगाने। उछल भैंसे की पीठ पर जा चढ़ी वह, लगी पांव से उसकी देह को दबाने। दिया काट सिर भैंसे का खड़क से जब, तो आया ही तन असुर का बाहर आया। तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर, महादुष्ट का शीश धड़ से उड़ाया। चली क्रोध से मैया ललकारती तब, किया पल में दैत्यों का सारा सफाया। पद्मिनी पुष्प देवों ने मिलकर गिराए, अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में ही महिषासुर संहार, पद्मिनी पढ़े जो प्रेम से मिटते कष्ट अपार। दुर्गा स्तुति चौथा अध्याय शुरू। आदि शक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश, सभी देवता आ गए तब माता के पास। मुख प्रसन्न से माता के चरणों में शीश झुकाए, करने लगा वह स्तुति मीठे बेन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीश झुकाते हैं, तेरे जय जयकार मनाते हैं, जय जय अम्बे जय जगदम्बे। जय दुर्गा आदि भवानी की, जय जय शक्ति महारानी की, जय अभयदान वरदानी की, जय अष्टभुजी कल्याणी की। तुम महातेज शक्तिशाली, तुम ही हो अद्भुत बलवाली। तू रणचंडी तू महाकाली, तुम दासों की हो रखवाली, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तुम दुर्गा बनकर तारती हो, चंडी बन दुष्ट संहारती हो, काली रन में ललकारती हो, शक्ति तुम बिगड़ी संवारती हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर दिल में वास तुम्हारा है, तेरा ही जगत पसारा है। तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्य को मारा है, हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े, तेरे दर पर कर जोड़ खड़े। वर पाने को चरणों में पड़े, शक्ति पा जा दैत्यों से लड़े, हम तेरे ही गुण गाते हैं। हर विद्या का है ज्ञान तुझे, अपनी शक्ति पर मान तुझे। हर एक की है पहचान तुझे, हर दास का माता ध्यान तुझे, हम तेरे ही गुण गाते हैं। ब्रह्मा जब दर पर आते हैं, वेदों का पाठ सुनाते हैं। विष्णु जी चंवर झुलाते हैं, शिव शंभुनाथ बजाते हैं, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू भद्रकाली है कहलाई, तू पार्वती बनकर आई। दुनिया के पालन करने को तो आदि शक्ति है महामाई, हम तेरे ही गुण गाते हैं। भूखों को अन्न खिलाए तू, भक्तों के कष्ट मिटाए तू। तू दयावान दाती मेरी, हर मन की आस पुजाए तू, हम तेरे ही गुण गाते हैं। निर्धन के तू भंडार भरे, तू पतितों का उद्धार करे। तू अपनी भक्ति देख करके भव सागर से भी पार करे, हम तेरे ही गुण गाते हैं।
हे त्रिलोकी में वास तेरा, हर जीव है मैया दास तेरा। गुण गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा। हम तेरे ही गुण गाते हैं। दुनिया के कष्ट मिटा माता, हर एक की आस पूजा माता। हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना दास बना माता। हम तेरे ही गुण गाते हैं। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो। भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो, तू कृपा करे कल्याण भी हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी, माँ अम्बे झट प्रसन्न हुई। दर्शन देकर जग की जननी, तब मधुर वाणी से कहने लगी, मांगो वरदान जो मन भाए। देवों ने कहा तब हर्षाए, जब भी हम प्रेम से याद करें, माँ देना दर्शन दिखलाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं। तब भद्रकाली यह बोल उठी, तुम करोगे याद मुझे जब भी, मैं संकट दूर करूँ तभी। इतना कह अंतर्ध्यान हुई। तब पद्मिनी खुश हो सबने कहा, जय जगतारनी भवानी माँ, हम तेरे ही गुण गाते हैं। वेदों ने पार न पाया है, कैसी शक्ति महामाया है। लिखते लिखते यह दुर्गा पाठ, मेरा भी मन हर्षाया है। नादान पद्मिनी पे दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो। जो पाठ प्रेम से पढ़ जाए, मोह मांगा माता वर पाए। सुख संपत्ति उसके घर आए, हर समय तुम्हारे गुण गाए। उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना। हम तेरे ही गुण गाते हैं। जयकार स्तोत्र यह पढ़े जो मन चितलाए, भगवती माता के उसके सब देगी कष्ट मिटाए। माता के मंदिर में जा 7 बार पढ़े जोए, शक्ति के वरदान से सिद्ध कामना होए। पद्मिनी निरंतर जो पढ़े पाठ एक ही बार, सदा भवानी सुख दे भरती रहे भंडार। इस स्तोत्र को प्रेम से जो भी पढ़े सुनाए, हर संकट में भगवती होवे आन सहाय। मान इज्जत सुख संपत्ति मिले पद्मिनी भरपूर, दुर्गा पाठी से कभी रहे न मैया दूर। पद्मिनी की रक्षा सदा ही करो जगत महारानी, जगदम्बे महाकालिका चंडी आदि भवानी। या देवी सर्वभूतेषु सर्वरूपिण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। 5वां अध्याय शुरू। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ 5वां में अध्याय। एक समय शुभ निशुम 2 हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था यह सारा जहान। इंद्र आदि को जीतकर लिया सिंहासन छीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूँगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़े सभी। लगे कहने, अये मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी दात्री व रुद्रा है तू है चंद्र रूपा तू सुखदायिनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी। हे बेअंत रूप और कई नाम है, तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है। तू ही अपने दासों की रखवार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू हर प्राणी में चेतन आधार है, तू ही बुद्धि मन तू ही अहंकार है। तू ही निद्रा बन देती दीदार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बनके है छाई हुई, शुद्धा रूप सब में समाई हुई। तेरी शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। हे तृष्णा तू ही क्षमा रूप है, यह ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है। तेरी लज्जा से जग शर्मसार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बनके धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बनके यह भक्ति बढ़ावे। तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बनके भंडार भरती, तू ही वृत्ति बनके कल्याण करती। तेरा स्मृति रूप अवतार है,
तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही तुष्टि बनी तब में विख्यात है, तू हर प्राणी की तात और मात है। दया बन समाई तू दातार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही भ्रांति भ्रम उपजा रही, अधिष्ठात्री तू ही कहला रही। तू चेतन निराकार साकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड है, तुझे पूछता सारा ब्रह्मांड है। तू ही रिद्धि सिद्धि की भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, पद्मिनी का भी उद्धार कल्याण हो। तू दुखिया अनाथों की गमखार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो पढ़े, भवानी सभी कष्ट उसके हरे। पद्मिनी हर जगह वह मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। राजा से बोले ऋषि सुन देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ रूप पार्वती धार। गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना कहते ही शिवा हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा ने कहा मुझको है दया रहे, यह सब स्तुति मेरी ही गा रहे। हे शुभ और निशुम्भ के डराए हुए, शरण में हमारी आए हुए। शिवा अंश से बन गई अंबिका, जो बाकी रही वह बनी कालिका। धैर्य शैल पुत्री ने यह दोनों रूप, बनी एक सुंदर बनी एक रूप। महाकाली जग में विचरने लगी, और अम्बे हिमालय पर रहने लगी। तभी चंड और मुंड आए वहाँ, विचरती पहाड़ों में अम्बे जहाँ। अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुभ महाराज जी, कि देखी है एक सुंदरी आज ही, चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई, वह हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो भाल लो, रत्न है त्रिलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद है, मगर सुंदरी बिन वो बेसुध है। वह बलवान राजा है किस काम का, न पाया जो साथी यह आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। यह सुनकर वचन शुभ का दिल बड़ा, महाअसुर सुग्रीव से यूं कहा, जाओ देवी से जाके जल्दी कहो, कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। वह कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, इस त्रिलोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रत्न है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सिर झुकाए मुझे, सभी विपत्ता अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम स्त्री रत्न हो क्यों नष्ट करती सुंदरता ही को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, न भटकोगी वन में न दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिला न विषय सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दूत की बातों पर दिया देवी ने ध्यान, कहाँ डांट कर सुन अरे मूर्ख खोल के कान। सुना मैंने वह दैत्य बलवान है, वह दुनिया में शहजोर धनवान है। सभी देवता है उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। यह माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना यह भी सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी न असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंत अपना बनाऊंगी मैं। जो है शुभ ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुंदरी न करियो अभिमान, शुभ निशुम्भ है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका न कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दूत से बंद करो उपदेश, जाओ शुभ निशुम्भ को दो मेरा संदेश। पद्मिनी कहे दैत्य जो वह फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। छठा अध्याय शुरू। नवदुर्गा के पाठ का छठा है यह अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मंडलाए,
दूत ने आकर शुभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृतांत को हुआ क्रोध से लाल। धूम्रलोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी, उस असुर ने सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललकार, चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तो हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने होकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माँ ने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए सहार, सीने दैत्यों के दिए नीच पंखों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चहु तरफा था फिर रहा जगदम्बा का शेर। धूम्रलोचन और सेना के मरने का सुन हाल, दैत्य राज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंड मुंड तब दैत्यों से बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार। मारो जाकर सिंहों को देवी लाओ साथ, जीती गिर न आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अम्बे को कितनी बलवाली, जिसने मेरी सेना यह मार सभी डाली। आज्ञा पाकर शुभ की चले दैत्य बलबीर, पद्मिनी ने ले जा रही मरने को तकदीर। 7वां अध्याय शुरू। चंड मुंड चतुरंगिनी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी से करने चले दो हाथ। गए हिमालय पर जभी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी माँ अंबिके खड़ी वहां मुस्कुराए। लिए तीर तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी जो लाली, निकली दुर्गा के मुख से तब ही महाकाली। खाल लपेटी चिते की गल मुंडन माला, लिए हाथ में खप्पर और एक खड़ग विशाला। लप लप करती लाल जुबा मुंह से थी निकाली, अति भयानक रूप से फिरती थी महाकाली। अट्ठास कर गर्जी तब दैत्यों ने में धाई, मार धाड़ करके कीनी असुरों की सफाई। पकड़ पकड़ बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पाँव नीचे पीस दिए लाखों मतवाले। रुंडों की माला में काली शीश परोए, कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चंड मुंड यह नाश देख आगे बढ़ाए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड़क से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने, खप्पर भर भर लहू लगी दैत्यों का पीने। चंड मुंड का खड़क से लीना शीश उतार, आ गई पास भवानी के मार एक किलकार। कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य सहार, शुभ निशुम को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चंड मुंड को मार कर आई हो तुम आप, आज से घर घर होवेगा नाम तेरे का जाप। जो श्रद्धा विश्वास से सप्तम पढ़े अध्याय, माँ काली की कृपा से सब संकट मिट जाए। नव दुर्गा का पाठ यह पद्मिनी करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुंह मांगा वरदान। 8वां अध्याय शुरू। काली ने जब कर दिया चंड मुंड का नाश, सुनकर सेना का मरण हुआ निशुम उदास। तभी क्रोध करके बढ़ा आप आगे, इकट्ठे किए दैत्य जो रण से भागे। कुलों की कुले असुरों की ली बुलाई, दिया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाई। चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के। अधा युद्ध और निशुम थे दैत्य योद्धा, भरा उनके दिल में भयंकर क्रोधा। असुर रक्त बीज को ले साथ धाए, चले काल के मुंह में सेना सजाए। मुनि बोले राजा वह शुभ अभिमानी, चला आप भी हाथ में धनुष तानी। जो देवी ने देखा नई सेना आई, धनुष की तभी डोरी माँ ने चढ़ाई। वह टंकार सुन गुंजा आकाश सारा, माँ काली ने साथ किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हर एक अंश से रूप देवी ने धारा,
वह नीच नाम से नाम उनका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश देवी ब्रह्मानी, चढ़ी हंसमाला कमंडल निशानी। चढ़ी बेल त्रिशूल हाथों में लाई, शिवा शक्ति शंकर की जग में कहलाई। वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक के अंशी, चढ़ी गरुड़ आई जो थी विष्णु वंशी। वारह अंश से रूप वारह आई, वह नरसिंह से नरसिंह कहलाई। ऐरावत चढ़ी इंद्र की शक्ति आई, महादेव जी तब यह आज्ञा सुनाई। सभी मिलके दैत्यों को संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द अपार, प्रगटी देवी चंडिका रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ, बनो दूत संदेश यह दैत्यों को पहुँचाओ। जीवित रहना चाहते हो तो जा बसे पाताल, इंद्र को त्रिलोक का दे वह राज्य संभाल। नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस, इनके रक्त से बुझेगी महाकाली की प्यास। शिव को दूत बनाने से शिवदूती हुआ नाम, इसी चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम। दैत्य ने शिव शंभु की मानी एक न बात, चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। आसुरी सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर, चले तीर तलवार तब हुई युद्ध की छेड़। दैत्यों पर सब देवियां करने लगी प्रहार, छिन्न भर में होने लगा असुर सेना संहार। दशों दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार, नव दुर्गा का छा रहा था वहां तेज अपार। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजी चीर। शिवदूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर, अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य अधीर। यह संग्राम देख गया दैत्य खींच, तभी युद्ध करने बड़ा रक्त बीज। गदा जाते ही मारी बलशाली ने, चलाए कई बाण तब काली ने। लगे तीर सीने से वापस फिरे, रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे। रुधिर दैत्य का जब जमी पर बहा, हुए प्रकट फिर दैत्य भी लाखा। फिर उनके रक्त कतरे जितने गिरे, उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। यह बढ़ती हुई सेना देखी जभी, तो घबरा गए देवता भी सभी। विकल हो गई जब सभी शक्तियाँ, तो चंडी ने महाकालिका से कहा, करो अपनी जिभा का विस्तार तुम, फैलाओ यह मुंह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे, वह धरती के बदले जुबा पर पड़े। लहू दैत्यों का सब पिए जाओ तुम, ये लाशों भी भक्षण किए जाओ तुम। न इसका जो गिरने लहू पाएगा, तो मारा असुर नीचे ही जाएगा। इतना ही सुन महाकाली ने किया भयानक वेश, गर से घबरा कर हुआ व्याकुल दैत्य नरेश। रक्तबीज ने तब किया चंडी पर प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध में चंडिका आगे बढ़कर आई, अपनी खड़ग से दैत्य की गर्दन काट गिराई। शीश कटाव तो लहू गिरा चामुंडा गई पी, रक्त बीज के रक्त से सके न निचर जी। महाकाली मुंह खोल के धाई, दैत्य की रुधिर से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिरने न पाया, खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाची तब प्रसन्न हो काल का। असुर सेना सब दिन सहारी, युद्ध में भयो कुलाहल भारी। देवता गण तब अति हर्षाए, धरियो शीश शक्ति पद आए। कर जोड़े सब विनय सुनाए, महामाया की स्तुति गाए। चंडिका तब दिनों वरदाना, सब देवन का कियो कल्याणा। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, वर यह पद्मिनी दिया भक्ति ने। जो यह पाठ पढ़े या सुनाए, मन वंचित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। माँ सम तुम पुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। 3 काल है सत्य यह शक्ति का वरदान, नव दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण। भक्ति शक्ति मुक्ति का है यही भंडार, इसी के आश्रय ए पद्मिनी हो भवसागर पार। नवरात्रों में जो पड़े देवी के मंदिर जाए, कहे मार्कंडे ऋषि मन वंचित फल पाए। वरदाती वरदायिनी सबकी आस पुजाए, प्रेम सहित महामाया की जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया
कि मन मंदिर जब आए, किसी भी संकट में पड़ा भक्त नहीं घबराए। किसी जगह भी शुद्ध हो पड़े या पाठ सुनाए, पद्मिनी भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। नव दुर्गा के पाठ का 8वां यह अध्याय, निस दिन पढ़े जो प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। नवम अध्याय शुरू। राजा बोले, ए ऋषि महिमा सुनी अपार, रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया सहार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुभ नशुम का हाल, जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषिराज कहने लगे, राजन सुन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं नवम अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रण में मारा, चला युद्ध करने निशुम ले कटक अपारा। चारों ओर से दैत्यों ने शक्ति को घेरा, तभी चढ़ा महाकाली को भी क्रोध घनेरा। महापराक्रमी शुभ लिए सेना को आया, गदा उठाकर महाचंडी को मारन धाया। देवी और दैत्यों के तीर लगे फिर चलने, बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। रन में लगी चमकने वो तीखी तलवारें, चारों तरफ लगी होने भयंकर ललकारे। दैत्य लगा रणभूमि में माया दिखलाने, एक से लगा अनेक वह अपने रूप बनाने। चंडी काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए, क्षणभर में वह योद्धा सारे मार गिराए। शुभ ने अपनी गदा घुमा देवी पर डाली, काली ने तीखी त्रिशूल से काट वह डाली। सिंह चढ़ी अम्बा ने कर प्रलय दिखलाई, चंडी के खंडे न हाहाकार मचाई। भर भर खप्पर दैत्यों का लहू पी गई काली, पृथ्वी और आकाश में छाई खून की लाली। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला, दैत्य को मूर्छित करके उसे पृथ्वी पर डाला। शुभ गिरा तो चला निशुंभ भरा मन क्रोधा, अट्टहास कर गरजा वह बलशाली योद्धा। अष्टभुजी ने दैत्य की मारा छाती तीर, हुआ प्रगट फिर दूसरा दाती से बलबीर। बड़ा वह दुर्गा की तरफ हाथ लिए हथियार, खड़ग लिए चंडी बड़ी किया दैत्य सहार। शिवदूती ने खा लिए सेना के सब वीर, कौमारी छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्रह्माणी ने मंत्र पढ़ फेंका उन पर नीर, भस्म हुई सेना सभी देवन बांधा धीर। सेना सहित निशुंभ का हुआ रन में सहार, त्रिलोकी में मच गया माँ का जय जयकार। पद्मिनी नवम अध्याय की कथा कही सुख सागर, पाठ मात्र से ही मिटे भीष्म कष्ट अपार। 10वां अध्याय शुरू। ऋषिराज कहने लगे, मारा गया निशुंभ क्रोध भरा अभिमान से बोला, भाई शुभ, अरे चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा न आए, करती है अभिमान तू बल औरों का पाए। जगदाती बोली, तभी दुष्ट तेरा अभिमान, मेरी शक्ति को भला सके कहाँ पहचान। मेरा ही त्रिलोक में है सारा विस्तार, मैंने ही उपजाया है यह सारा संसार। चंडी काली इंद्री सभी मेरा रूप, एक हूँ मैं ही अंबिका मेरे सभी स्वरूप। मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ, अकेली महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़ी सिंह पर दाती ललकारती, भयानक अति रूप थी धारती। बड़ा शुभ आगे गरजता हुआ, गदा को घुमाता तरसता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता, अकेला असुर रास्ता लड़ रहा। अकेली थी दुर्गा इधर लड़ रही, वह हर वार पर आगे बढ़ रही। असुर ने चलाए हजारों ही तीर, जरा भी हुई न वह मैया धीर। तभी शुभ ने हाथ मुकदर उठाया, असुर माया कर दुर्गा पर वह चलाया। तो चक्र से काटा भवानी ने वो, गिरा धरती पर हो के वह टुकड़े दो। उड़ा शुभ आकाश में आ गया, वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी की भवानी ने ऊपर निगाह, तो मस्तक का नेत्र वही खुल गया। हुई ज्वाला उत्पन्न ने बड़ी चंडी वो, उड़ी वायु में देख पाखंडी वो। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ, वहाँ चंडी से शुभ लड़ता रहा। मारा रन चंडी ने तब थप्पड़ एक महान, हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा किया घोर संग्राम, दैत्य के उस पराक्रम से कापे देव तमाम। बड़ा क्रोध में अपना मुंह खोलकर, गरज कर भयानक शब्द बोलकर, लगा कहने कच्चा चबा जाऊंगा, निशा आज तेरा मिटा जाऊंगा।
क्या सन्मुख मेरे तेरी औकात है, तरस करता हूँ नारी की जात है। मगर तूने सेना मिटाई मेरी, अग्न क्रोध तूने बढ़ाई मेरी। मेरे हाथों से बचने न पाऊंगी, मेरे पाँव के नीचे पीस जाओगी। यह कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा। भवानी को यह देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वो त्रिशूल ललकार कर, गिरा कटके सिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माने सहार, सभी देवताओं ने किया जय जयकार। खुशी से वे गंधर्व गाने लगे, नृत्य करके माँ को रिझाने लगे। पद्मिनी चरणों में सिर झुकाते रहे, वे वरदान मैया से पाते रहे। यही पाठ है 10वें अध्याय का, जो प्रीति से पढ़ा श्रद्धा से गाएगा वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा। शरण में जो मैया की आ जाएगा, आदि भवानी की कृपा मनोकामना पाए। पद्मिनी जो दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए, कलिकाल विकराल में जो चाहो कल्याण। आदि शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान। श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ पद्मिनी दिल रेन, कृपा से आदि भवानी की मिलेगा सच्चा चैन। 11वां अध्याय शुरू। ऋषिराज कहने लगे, सुनो ये पृथ्वी नरेश, महाअसुर संहार से मिट गए सभी क्लेश। इंद्र आदि सभी देवता टली मुसीबत जान, हाथ जोड़कर अम्बे का करने लगे गुणगान। तू रखवाली माँ शरणागत की करे, तू भक्तों के संकट भवानी की हरे। तू विश्वेश्वरी बन के है पालती, शिवा बन के दुख सिर से है टालती। तू काली बचाए महाकाल से, तू चंडी करे रक्षा जंजाल से। तू ब्रह्माणी बंद रोग देवे मिटा, तू तेजोमयी तेज देती बढ़ा। तू माँ बन के करती हमें प्यार है, तू जगदम्बे बने बन भरती भंडार है। कृपा से तेरी मिलते आराम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू त्रिनेत्र वाली तू नारायणी, तू अम्बे महाकाली जगतारनी। गुणों से है पूर्ण मिटाती है दुख, तू दासों को अपने पहुँचाती है सुख। चढ़ी हंस वीणा बजाती है तू, तभी तो ब्रह्माणी कहलाती है तू। वाराही का रूप तुमने बनाया, बनी वैष्णवी और सुदर्शन चलाया। तू नरसिंह बन दैत्य संहारती, तू ही वेदवानी तू ही स्मृति। कई रूप तेरे कई नाम है, हे माता तुझे लाखों प्रणाम है। तू ही लक्ष्मी श्रद्धा लज्जा कहावे, तू काली बनी रूप चंडी बनावे। तू मेघा सरस्वती तू शक्ति निंद्रा, तू सर्वेश्वरी दुर्गा तू मात इंद्रा। तू ही नैना देवी तू ही मात ज्वाला, तू ही चिंतपूर्णी तू ही देवी बाला। चमक दामिनी में है शक्ति तुम्हारी, तू ही पर्वतों वाली माता मतारी। तू ही अष्टभुजी माता दुर्गा भवानी, तेरी माया मैया किसी ने न जानी। तेरे नाम नव दुर्गा सुखधाम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तुम्हारी ही यश वेदों ने गाया है, तुझे भक्तों ने भक्ति से पाया है। तेरा नाम लेने से टलती बलाए, तेरे नाम दासों के संकट मिटाए। तू महामाया है पापों को हरने वाली, तू उद्धार पतितों का है करने वाली। स्तुति देवों की सुनी माता हुई कृपाल, हो प्रसन्न कहने लगी दाती दीन दयाल। सदा दासों का करती कल्याण हूँ, मैं खुश हो के देती यह वरदान हूँ। जब भी पैदा होंगे असुर पृथ्वी पर, तभी उनको मारूंगी मैं आन कर। मैं दुष्टों के लहू का लगाऊंगी भोग, तभी रक्त दंता कहेंगे यह लोग। बिना गर्भ अवतार धारूंगी मैं, तो शत अक्षी बन निहारूंगी मैं। बिना वर्षा के अन्न उपजाऊंगी, अपार अपनी शक्ति में दिखलाऊंगी। हिमालय गुफा में मेरा वास होगा, यह संसार सारा मेरा दास होगा। मैं कलयुग में लाखों फिरूं रूपधारी, मेरी योगिनियाँ बनेंगी बीमारी। जो दुष्टों के रक्तों को पिया करेंगी, वह कर्मों का भुगतान किया करेंगी। पद्मिनी जो सच्चे प्रेम से शरण हमारी आए, उसके सारे कष्ट में दूंगी आप मिटाए। प्रेम से दुर्गा पाठ को करेगा जो प्राणी, उसकी रक्षा सदा ही करेगी महारानी। बढ़ेगा 14 भवन में उस प्राणी का मान, पद्मिनी जो दुर्गा पाठ की शक्ति जाए जान। 11 अध्याय में स्तुति देवन कीन, अष्टभुजी माँ दुर्गा ने सब विपदा हर लीन। भाव सहित इसको पढ़ो जो चाहे कल्याण, मुँह मंगा देवी देती, पद्मिनी है दाती वरदान।
द्वादश अध्याय में है माँ का आशीर्वाद। सुनो राजा तुम मन लगा देवी देव संवाद। महालक्ष्मी बोली तभी करे जो मेरा ध्यान, निशिदिन मेरे नामों का जो करता है गान। बाधा है उसकी सभी करती हूँ मैं दूर, उसके गृह सुख संपत्ति भरती हूँ भरपूर। अष्टमी नवमी चतुर्दशी करके एकाग्रचित, मन क्रम वाणी से करे पाठ जो मेरा नित। उसके पाप व पापों से उत्पन्न हुए क्लेश, दुख दरिद्रता सभी मैं करती हूँ दूर हमेश। प्रियजनों से होगा न उसका कभी वियोग, उसके हर एक काम में दूंगी मैं सहयोग। शत्रु डाकू राजा और शस्त्र से बच जाए, जल में वह डूबे नहीं नहीं अग्नि जलाए। भक्ति पूर्वक पाठ जो पढ़े या सुने सुनाए, महामारी बीमारी का कष्ट न कोई आए। जिस घर में होता रहे मेरे पाठ का जाप, उस घर की रक्षा करूं मैं सभी संताप। ज्ञान चाहे अज्ञान से जपे जो मेरा नाम, हो प्रसन्न उस जीव के करूं मैं पूरे काम। नवरात्र में जो पढ़े पाठ मेरा मन लाए, बिना यत्न किने सभी मनवंचित फल पाए। पुत्र पौत्र धन धाम से करूं उसे संपन्न, सरल भाषा का पाठ जो पढ़े लगाकर मन। बुरे स्वप्न ग्रह दशा से दूंगी उसे बचा, पढ़ेगा दुर्गा पाठ जो श्रद्धा प्रेम से बढ़ा। भूत प्रेत पिशाचनी उसके निकट न आए, अपने दृढ़ विश्वास से पाठ जो मेरा गाए। निर्जन नवन सिंह व्याघ्र से जान बचाओ आन, राज्य आज्ञा से भी न होने दूं नुकसान। भंवर से भी बाहर करूं लंबी भुजा पसार, पद्मिनी जो दुर्गा पाठ करेगा प्रेम पुकार। संसारी विपत्तियां देती हूँ मैं टाल, जिसको दुर्गा पाठ का रहता सदा ख्याल। मैं ही रिद्धि सिद्धि हूँ महाकाली विकराल, मैं ही भगवती चंडिका शक्ति शिवा विशाल। भैरव हनुमंत मुख्य गण है मेरे बलवान, दुर्गा पाठी पे सदा करते कृपा महान। इतना कहकर देवी तो हो गई अंतर्ध्यान, सभी देवता प्रेम से करने लगे गुणगान। पूजन करे भवानी का मुंह मांगा फल पाए, पद्मिनी जो दुर्गा पाठ को नित्य श्रद्धा से गाए। वरदाती का हर समय खुला रहे भंडार, इच्छित फल पाए पद्मिनी जो भी करे पुकार। 21 दिन इस पाठ को कर ले नियम बनाए, हो विश्वास अटल तो वाक्य सिद्ध हो जाए। 15 दिन इस पाठ में लग जाए जो ध्यान, आने वाली बात को आप ही जाए जान। 9 दिन श्रद्धा से करे नव दुर्गा का पाठ, नव निधि सुख संपत्ति रहे वो शाही ठाट। 7 दिनों के पाठ से बल बुद्धि बढ़ जाए, 3 दिनों का पाठ से सारे पाप मिटाए। मंगल के दिन माता के मंदिर करे ध्यान, पद्मिनी जैसी मन भावना वैसा हो कल्याण। शुद्धि और सच्चाई हो मन में कपट न आए, तज कर सभी अभिमान न किसी का मन कर पाए। सबका ही कल्याण जो मांगेगा दिन रैन, काल कर्म को परख कर करे कष्ट को सहन। रखे दर्शन के लिए निस दिन प्यासे नैन, भाग्यशाली इस पाठ से पाए सच्चा चैन। द्वादश यह अध्याय है मुक्ति का दातार, पद्मिनी जीव हो कर निडर उतरे भव से पार। 13वां अध्याय शुरू। ऋषिराज कहने लगे मन में अति हर्षाए, तुम्हें महात्मा देवी का मैंने दिया सुनाए। आदि भवानी का बड़ा है जग में प्रभाव, तुम भी मिलकर वैश्य से देवी के गुण गाओ। शरण में पड़ो तुम भी जगदम्बे की, करो श्रद्धा से भक्ति माँ अम्बे की। यह मोह ममता सारी मिटा देवेगी, सभी आस तुम्हारी पूजा देवेगी। तुझे ज्ञान भक्ति से भर देवेगी, तेरे काम पूरे यह कर देवेगी। सभी आश्रय छोड़ गुण गाइयो, भवानी की ही शरण में आइयो। स्वर्ग मुक्ति भक्ति को पाओगे तुम, जो जगदम्बे के होई ध्याओगे तुम। चले राजा और वैश्य यह सुनकर सब उपदेश, आराधन करने लगे बन में सह क्लेश। मार्कंडे बोले तभी सूरत कियो तब घोर, राज तपस्या का मचा चहु ओर से शोर। नदी किनारे वैश्य ने डेरा लिया लगा, पूजने लगे मिट्टी की प्रतिमा शक्ति बना। कुछ दिन खा फल फूल को किया तभी निरहार, पूजा करते ही दिए 3 वर्ष गुजार। हवन कुंड में लहू को डाला काट शरीर, रहे शक्ति को ध्यान में होकर अति गंभीर। हुई चंडी प्रसन्न दर्शन दिखाया, महादुर्गा ने वचन मुंह से सुनाया। मैं प्रसन्न हूँ मांगो वरदान कोई, जो मांगोगे पाओगे तुम मुझसे सोई। कहा राजा ने मुझको तो राज चाहिए,
मुझे अपना ही वही तक ताज चाहिए। मुझे जितने कोई शत्रु न पाए, कोई वैरी माने मेरे सन्मुख न आए। कहाँ वैश्य ने मुझको तो ज्ञान चाहिए, मुझे इस जन्म में ही कल्याण चाहिए। जगदम्बे बोली तभी राजन भोगोर राज, कुछ दिन ठहर के पहनोगे अपना ही तुम ताज। सूर्य से लेकर जन्म स्वर्णिक होगा तब नाम, राज करोगे कल्प भरे राजन सुखधाम। वैश्य तुम्हें मैं देती हूँ ज्ञान का वह भंडार, जिसके पाने से ही तुम होगे भव से पार। इतना कहकर भगवती हो गई अंतर्ध्यान, दोनों भक्तों का किया दाती ने कल्याण। नव दुर्गा के पाठ का 13वां यह अध्याय, जगदम्बी की कृपा से भाषा लिखी बनाए। माता की अद्भुत कथा पद्मिनी जो पढ़े पढ़ाए, सिंह वाहिनी दुर्गा से मन वंचित फल पाए। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी धरे दाती ध्यान, शक्ति से शक्ति का ये मांगे सब वरदान। अम्बे आदि भवानी का यश गावे संसार, अष्टभुजी माँ अंबिके भरती सदा भंडार। दुर्गा स्तुति पाठ से पूजे सबकी आस, सप्तशती का टीका जो पढ़े मान विश्वास।